इसमें पीछे ब्रेक मारने से आवाज़ आती है। ब्रेक जैसे मारते हैं तो कच कच की आवाज़ आती है। इसमें देखो सिलेंडर लीक दिखाई दे रहा है। ये रियर का, बाकी और इधर ये देखो, ये राइट का है। इसे खोलते हैं फिर चेक करते हैं क्या दिक्कत निकलती है। ऐसी इसमें है लेफ़्ट साइड में। चलो खोलते हैं, उसके बाद चेक करते हैं इसमें क्या दिक्कत निकलती है, क्या प्रॉब्लम है, कस्टमर को क्या दिक्कत लगती है। उसी चक्कर में हम इसे खोलते हैं। हमने चेक किया इसके अंदर कि दिक्कत कहाँ से है इसकी। जब चेक किया हमने तो उसकी दिक्कत कहाँ निकली, ये देखो, इसकी ये पत्ती बिल्कुल अड़ रही है। देखो, यही ब्रेक मारने में इसकी आवाज़ आती है। ये